तो सबसे पहला जो पॉइंट आपको एडजस्ट करना है उसको बोलते हैं सीडीजे एडजस्टमेंट। डायरेक्टली जाके वो आपने जो यूट्यूब पे देखा है, बंदा सोया हुआ है, ढाबे लगाया, खींच दिया, खड़ा करके वो कर दिया, वो भूल जाओ। रियल लाइफ में वैसा कुछ नहीं करना। प्रिकॉशन के साथ जब आप एडजस्टमेंट करते हो तो कैजुअलिटी होने के चांसेस बहुत बराबर। ठीक है, अगर आप उसको केयर नहीं करते आपकी कैजुअलिटी हो सकती है। ये सबसे डेलिकेटेड पार्ट होता है। हल्का सा रैप्चर आदमी को पैरालिसिस पे डाल सकता है। तो प्रिकॉशन ध्यान से लेना है। यहाँ पे जो आप लोग ट्रीटमेंट सीखोगे या जो मैं आपको सिखाऊंगा ये प्रिकॉशन के साथ होगा। और जो टेक्निक या जो स्टेप मैं सिखा रहा हूँ अगर आप उसको करते हो तो मैं आपको एश्योरिटी दे सकता हूँ कि लाइफ टाइम कोई भी पेशेंट को आप डैमेज नहीं करोगे।